बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आप देख रहे हैं ज़ुबैर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हमारे पास एक बाइक आई है, उसके इंजन से बड़ी अजीब सी आवाज़ आ रही है। कस्टमर के बकौल किसी मैकेनिक ने उसको बोला है कि ये अंदर से इंजन के राड की आवाज़ आ रही है, इसका सारा इंजन खोलना पड़ेगा। तो इंशाल्लाह मुझे तो पता है किस चीज़ की आवाज़ है, आपके साथ डिटेल शेयर करेंगे और इसका इंजन भी नहीं हम खोलेंगे और इसकी आवाज़ को बिल्कुल ख़त्म करेंगे, बिल्कुल थोड़े से खर्चे में। तो चलते हैं दोस्तों, अब मैं आपको बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ कौन सी आवाज़ है और किस तरह की आवाज़ है जो इस बाइक के अंदर इस टाइम आ रही है। तो चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले। जैसे बाइक को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ऐसे लग रहा है जैसे इंजन से कोई चीज़ खुल के बाहर आ जाएगी। तो अभी इसकी आवाज़ हम ख़त्म करेंगे। वीडियो में आपने बने रहना, वीडियो को स्किप नहीं करना। तो चलते हैं, अब बाइक को हम खोलना शुरू करते हैं। इंशाल्लाह थोड़े से खर्चे में ये आवाज़ ख़त्म करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है हमारा बक्सा बिल्कुल हिल रहा है। दोस्तों इसी की आवाज़ थी। अब हम इसको खोल के चेक करते हैं आया के अंदर के मसला क्या है, किस वजह से ये आवाज़ आई है। ये देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ये आवाज़ करी तो ऐसा लग रहा था कि हमारा पूरा इंजन ही जो है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, डैमेज हो चुका है। तो अब हम इसको बाहर खोलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये नट जो है हमारा बिल्कुल लूज था, यानी कि ढीला था। हम इसको बाहर निकालेंगे और आपको बताते हैं कि ये ढीला क्यों हुआ है और किस वजह से ये खुला है। आखिर किसी मैकेनिक ने खोला है, फिट किया है। तो दोस्तों इसमें जो ढीला होने की वजह थी, दोस्तों इसके ऊपर एक वाशर होती है जिसके ऊपर लिखा था आउटसाइड, यानी कि उसके अंदर बैंड होता है, वो वाशर इसकी मिस थी। उसकी वजह से दोस्तों जो नट था वो पूरी तरह टाइट नहीं हो सका। और जब हमारी बाइक स्टार्ट हुई है, स्टार्ट होने के बाद जो है ये स्लिप हो गया, यानी कि ये नट फिर जो वाइब्रेशन से बाहर की तरफ खुल गया। तो अब हम वो वाशर दोबारा लगाएंगे, इसको थोड़ा वॉश करके इंशाल्लाह फिटिंग की वीडियो भी आपको दिखाएंगे। दोस्तों जो इसके अंदर मेन फॉल्ट था वो ये वाली वाशर इसकी मिस थी। जैसे कि आप देख रहे हैं इस वाशर में लिखा हुआ है आउटसाइड। इसके अंदर बैंड होता है जिसकी वजह से हमारा जो बक्से का नट जो है जल्दी ढीला नहीं होता। तो अब हम ये वाली वाशर इसके अंदर दोबारा लगाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। फाइनली दोस्तों हमने जो है बाइक को फिट कर लिया। अब आपको बाइक को चेक कराते हैं बाद का रिजल्ट।
देख सकते हैं दोस्तों कि बिल्कुल हमारी बाइक जो है बेआवाज़ हो चुकी है। आप देख सकते थे पहले की आवाज़ जो कितनी ज़्यादा बुरी थी। ये छोटा सा काम था बाइक के अंदर जो हमने किया है, तो इसका इंजन का जो है तकरीबन हमने जो है 200-300 रुपये में इसका इंजन खुलने से बचा दिया। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।